अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग। वेलकम करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरह और कैसे आप लोग अपनी मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके अपनी मोबाइल फ़ोन में जो है वो लोगो बना सकते हैं। देखिए, लोगो बनाना बहुत इजी और आसान काम है। थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ेगा, थोड़ा सा जो है ना वो आपको फोकस करना पड़ेगा। ठीक है, फिर देखें आप लोगो भी बना लेंगे, हर चीज़ बना लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। ये लोगोस बनाना, ये फ़ोटोज़ बनाना, ये वीडियोज़ बनाना, हर काम बहुत आसान है, लेकिन करने वाला होना चाहिए। ना करने वाला जो है ना वो कभी भी नहीं कर पाएगा। ये वक्त है, वक्त का तकाज़ा है, वक्त के हिसाब से चलना है। अभी जो है ना वहाँ पर कुछ औरतें हैं जो ज़मीनों में घास काट रही हैं। ठीक है, तो मैं उनकी तरफ कैमरा नहीं करना चाहता क्योंकि ये बेइंसान की कदी कदी। हाँ हाँ, माशुकड़ी। अरे वाह। तो कुछ औरतें हैं जो घास काट रही हैं। मेरा दिल नहीं कर रहा है कि मैं उनकी तरफ देखूं। एक छोकरी है, बहुत छोटी सी है, अगर वो अपना मुंह दिखाए। क्यों मैं क्यों खुद पे कंट्रोल नहीं रख पा रहा। आखिर क्या वजह है, इसकी वजह से मैं खुद पे कंट्रोल नहीं रख पा रहा। मेरे ख्याल से तो एक ही वजह है। शेर को समझाने की शिकायत पता नहीं अभी। शेर के साथ अस्सलाम वालेकुम। मेरा क्या हाल है। क्या रही केड़ा माल आई। हाँ, मैं ना मुंह छुपा रहा हूँ। लेकिन ज़िंदगी में हर काम करो, लेकिन गरीब का हक खाने से डरो और अमीर से डरना छोड़ दो। मैं ये आपको बात लिख के दे दूँ, अगर ये काम दो छोड़ देते हो तो आपको कामयाब होने से मैं भी नहीं रोक सकता, कोई भी नहीं रोक सकता, कोई भी नहीं। गरीब का हक खाना छोड़ दो, क्योंकि गरीब बेचारा अगर कमाता है तो उसका थोड़ा सा हक जो होता है वो थोड़ा सा वो आप खा जाते हैं। उसके बाद वो कैसे अपना गुजारा करेगा, मुझे आप ये बताएं। गरीब बेचारा सारा दिन मेहनत करता है, मेहनत करके कमाता है, खाता है, उसके बाद भी आप उसके साथ ज़्यादती करो, उसका जो थोड़ा बहुत हक है वो खा जाओ, तो फिर उसका घर कैसे चलेगा। नहीं चलेगा, फिर तो वो परेशान होगा। परेशानी वो सबब आप होंगे और उस सबब का हिसाब आपसे लिया जाएगा। हिसाब आपने देना। कह रहे अरा जी, बस यहाँ पर मैं इस वीडियो को एंड कर रहा हूँ। लाइक और सब्सक्राइब कर देना।
मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ठीक है, ख्याल रखना, और दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान ज़िंदाबाद।